कोविड-19 की दूसरी लहर के बाद संपूर्ण समाधान दिवस का आयोजन किया गया। पहले यह दिवस पहले और तीसरे मंगलवार को आयोजित किया गया था, लेकिन अब कोरोना काल के बाद इसका दिन बदलकर पहले और तीसरे शनिवार को खोल दिया गया है। आज पहले दिन बहुत सारे कर्मचारी अनुपस्थित थे, उसमें पुलिस अधीक्षक, सीईओ, कई थानों के थानाध्यक्ष भी अनुपस्थित रहे। फरियादियों की भीड़ बहुत ज्यादा नहीं दिखी, लेकिन एक नज़ारा जरूर देखने को मिला जहां डीएम समाधान दिवस पर फरियादियों की फरियाद सुन रहे थे। फहीम के सामने बैठे पुलिस के दरोगा सोते हुए खर्राटे भर रहे थे। यह सकलडीहा तहसील सभागार में संपूर्ण समाधान दिवस के दौरान देखने को मिला। डीएम संजीव सिंह ने सकलडीहा तहसील का दौरा किया। उसी दौरान उन्होंने संपूर्ण समाधान दिवस के फरियादियों की फरियाद भी सुनी। देखिए चंदौली से हमारे संवाददाता पंकज राय की खास रिपोर्ट।